एक 29 साल की महिला का शव टुकड़ों में काटकर फ्रिज में पाया गया। इस मामले ने पूरे शहर में सनसनी मचा दी है और पुलिस अब तक इस अपराध के मुख्य आरोपी की पहचान कर चुकी है और जल्द ही उसे गिरफ्तार करने का दावा कर रही है। इस सच्ची घटना में आगे बताएंगे कैसे हत्यारे की पुष्टि हो गई है। महिला की पहचान महालक्ष्मी के रूप में हुई है, जो मालेश्वरम में एक कॉस्ट्यूम आउटलेट में टीम लीडर के रूप